ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਯਾਰੀ ਇੰਨੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪਿਆਰ ਯਾਦ ਆਊਗਾ। ਦਾਲ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬਣਾ ਜੇ ਫਿਲਮਾਂ ਬਣਾ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਦਾਲ ਵੀ ਬਣਾ ਸਕਦਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ੂਟ ਤੇ ਮੈਗੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਣਾਈ ਸੀ ਉਸ ਹਾਂ इन्ना ही चा बहुत है कि साडे भरा ने फिल्म प्रोड्यूस की है कि साडा भरा प्रोड्यूसर है तो साडे भरा सब तो कमाल की गल है असी दोवें दोस्त हाँ बचपन के दोस्त हाँ तो जो मैं पता लग गया कि ही इज़ प्रोड्यूसिंग एंड डायरेक्टिंग अ फिल्म मैं मतलब मैं असी दोनों ने डिस्कस किया कि यार सानू दोनों नू एक दूजे ते माण है दर्शकों पुछेंगे फिल्म केहो जी लग रही है आओ चलते हैं जी तबाह दी स्पेशल स्क्रीनिंग ते मेरे वालों दोनों हाथ जोड़ के वेलकम जी थैंक यू सो मच तुसी टाइम कट के इत्थे आए ते मेरे सारे दोस्तों का कंटेंपरेरीज का आर्टिस्टों का सारे का बहुत बहुत धन्यवाद जी थैंक यू सो मच हाँ जी आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू द फिल्म सारे जाने फिल्म देखियो जी तुसी अपनी फीडबैक दियो असी वेट कर रहे हैं तुहाडी फीडबैक दी लो जी सामने देख के सो तुसी फीडबैक दियो जी थैंक यू थैंक यू सो मच थैंक यू जी थैंक यू जी थैंक यू तुसी देख ली थैंक यू सो मच थैंक यू हाँ जी सवेरे थैंक यू जी थैंक यू सो मच ਆਪਾਂ ਹਾਂਜੀ ਵੀਰੇ ਆਪਾਂ ਕਰੀਏ ਫਿਲਮ ਸ਼ੁਰੂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਦਿਓ ਓਕੇ ਜੀ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਫਿਲਮ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ 5 ਮਿੰਟ ਵਿੱਚ ਸ਼ੋਅ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਫਿਲਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਕੁਐਸਚਨਸ ਹੋਣਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਆ ਜੋ ਜੀ ਫਿਲਮ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਥੈਂਕ ਯੂ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮਾ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਲੈਵਲ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਗਈ ਆ ਤਬਾਹ ਫਿਲਮ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨਾਲ ਫਿਲਮ ਦੇਖੋ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਐਡੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਫਿਲਮ ਹੈ ਸਬਜੈਕਟ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਅਲੱਗ ਹਲੇ ਤੱਕ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਪਾਂ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਵੇਖੋ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਬੜੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਜੀ ਲਵ ਸਟੋਰੀ ਹੈ ਹਨਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਕਮਾਲ ਬਹੁਤ ਕਮਾਲ ਵਧੀਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪਰਫਾਰਮ ਕੀਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਯਾਰੀ ਦਾ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਸੰਕੇਤ ਦਿੱਤਾ ਫਿਲਮ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਬਸ ਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਯਾਰੀ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਪਰਮੇਸ਼ ਭਾਈ ਸਾਡਾ ਭਰਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਆਲਵੇਜ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਬਾਈ ਦੀ ਫਿਲਮ ਹੈ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਬਾਈ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਤੇ ਆਇਆ ਸੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਆਂ ਜਾਰਡਨ ਵੀ ਜਲਦੀ ਆ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਟੀਮ 'ਚ ਜਸਪਾ ਜੀ ਇੱਕ ਨਾ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੈਮਰਾ ਹੀ ਫੇਸ ਕਰੋ ਚਾਹੇ ਮੈਂ ਕੰਨ ਇੱਧਰ ਰੱਖੋ ਤੇ ਫੇਸ ਉੱਧਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀਰੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਬਣ ਜਾਓ ਤੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨਾਲ ਭੈਣ ਨਾਲ ਫਾਦਰ ਨਾਲ ਨਾ ਘੱਟ ਹੀ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰਦੇ ਆ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਆ ਪਿਆਰ ਨਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸੁਣਦੇ ਆ ਨੌਜਵਾਨ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਭੈਣ ਲਈ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਮਾਂ ਲਈ ਹੋਵੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ ਵੀਰੇ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਠੀਕ ਆ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹਾਲਾਤ ਉਦਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੈੜਾ ਦਿਖਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਪਰ ਅੰਦਰੋਂ ਉਹ ਉਨਾ ਹੀ ਨਰਮ ਹੁੰਦਾ ਸੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਈ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਚੱਲਦੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਫਿਲਮ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਜਵਾਬ ਮਿਲਣਗੇ ਔਰ ਸਿਨੇਮੇ ਲਈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸਾਡੇ ਲਈ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਬਣਨ ਲੱਗੀਆਂ ਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ ਨੂੰ ਵੀਰੇ ਨੂੰ ਔਰ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਧੀਰਜ ਨੂੰ ਔਰ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀਰੇ ਨੇ ਫਿਲਮ ਲਿਖੀ ਹੈ ਗੁਰਜਿੰਦਰ ਮਾਨ ਅਲਟੀਮੇਟ ਫਿਲਮ ਲਿਖੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀਆਂ ਅਸੀਂ ਹਾਲ ਤੱਕ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਧੰਨਵਾਦ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਹੁਤ ਅਲਟੀਮੇਟ ਆ ਦੇਖੋ ਗਾਣੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਘ ਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਮਾਵੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਬਾਈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੇਖ ਲਈ ਫਿਲਮ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਯਾਰ ਕੀ ਬਾਤ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੀਰੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਥੈਂਕ ਯੂ हां जी
मैं लगता भी बहुत सोहना डायलॉग है कि सॉरी लो जी लो ठीक है जी तुम फिर इतने आके पूछ लो माड़ा जहा क्वेश्चन वह कहना कि ओदी मेरे तो ना नहीं सुनी जानी ओदी चुप च मैं जिंदगी कट लूँ। सो कई बार बंदा ना जी हारन तो इन्ना डरदा कि कई बार वो स्टैप ही नहीं चक पाँगा। सो मैं लगता डेफिनेटली डायलॉग बहुत जरूरी है पर कई बार बंदा इमोशन से इन्ना सरेंडर कर चुका होंगे कि शायद वो हारना नहीं चाहता होंगे मैंने लगता। हाँ बस आप ही कोई गल नहीं करनी है जी ठीक है लोगों ने नहीं देखी फिल्म जी। हाँ जी हाँ जी वीरे कोई इंटेंशनल नहीं सी स्टोरी की रिक्वायरमेंट सी जिवें स्टोरी सुनी लो जी लो ठीक है भाई। हाँ जी सो जो स्क्रिप्ट की रिक्वायरमेंट सी उस हिसाब नाल साडी लोकेशन सी तुसी देख ली सारे ने फिल्म थोनू वधिया लगी जी थैंक यू क्योंकि मेरे बोलने नालों ज़्यादा जरूरी तुहाडा रिएक्शन है जी। आई थिंक जो साडी जॉब सी उह असीं पूरी कर चुके हाँ ते हुण तुहाडी वारी है जी आपकी फीडबैक देण दी सो थैंक यू सो मच थैंक यू भाई जी। मुंडे भी रोए मैं लगता थैंक यू हाँ जी हाँ जी मैं सारे यही रिक्वेस्ट करना चाहना जी कि साड़ी फिल्म आ चुकी है सिनेमा घर तुसी सारे जाने अपने दोस्तों मित्र सज्जनों नाल जाओ तो फिल्म देख के आओ तो सानू दस्सो तुहानू फिल्म किवें लगी। मैं सिर्फ मैं पहला इंटरव्यू च भी यही कहा कि फिल्म देख के कुछ दोस्त जिहड़े पिछे रह गए तुहानू जरूर याद आउणगे और हमेशा रॉकी मेंटल तो बाद साडी जिहड़ी दोस्ती आ रियल लाइफ च तो मैं जदों भी असीं इकट्ठे फिल्म करते हैं तो बहुत सुकून मिलता मैनू मैनू मैं इहनू कहिंदा भी हुंदा कि यार जदों भी किसी फिल्म च तेरा कोई दोस्त बनदा ना मैं बनूंगा तो मैं सुकून मिलता उस चीज़ से एक इमोशन फिल्म मैं पहला देखी नहीं सी मैं कहता भी रहा देख ला मैं नहीं यार मैं फिल्म सिनेमे च देखूंगा तो मेरा अजे भी गला मतलब भरिया होया तो मैं अजे भी फिल्म के जोन च है और अंबर बहुत प्यारा काम किया यार तू थैंक यू बहुत प्यारा। सो मैं लगता है कि तुम सारे यार दोस्त याद आए हो दाल सारा कुछ बना जे फिल्म बना सकता तो मैं लगता दाल भी बना सकता सारा कुछ जानता नहीं शूट ते मैगी भी बहुत बनाई सी हां जी बहुत सारे आर्टिस्ट आए थे असि उनां नाल गल बात की वो कहंदे कि असि दोस्ती ਲਈ ਹੀ ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ ਆਏ ਤਾਂ ਉਹ ਆਰਟਿਸਟ ਜਿਹੜੇ ਕੋਲ ਦੋਸਤ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਲਈ ਆਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਰਡਸ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਜਾਰਡਨ ਵੀ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਜਸ ਬਾਜਵਾ ਬਾਈ ਵੀ ਸੀਗਾ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਆਏ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਜਦੋਂ ਫਿਲਮ ਖਤਮ ਹੋਈ ਤੇ ਜਸ ਨੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਘੁੱਟ ਕੇ ਜੱਪੀ ਬਾਈ ਜਾਰਡਨ ਨੇ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਸੋ ਮਾਵੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੀ ਮਾਵੀ ਨੇ ਦੋ ਗਾਣੇ ਲਿਖੇ ਫਿਲਮ ਦੇ ਸੋ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਹੋਰ ਆਰਟਿਸਟ ਬਹੁਤ ਆਏ ਨੇ ਇੱਥੇ ਐਕਸੀ ਵੀ ਹੈ ਜੀਜੀ ਇਮੋਰਟਲਸ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਜਸਮੀਨ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਪੋਰਟ ਦਿੱਤੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਬਲੇਸਿੰਗਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। ਅੰਕਲ ਦਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਕੀ ਆ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ अंकल का गच जहा भर गया सीगा पर मैं थोड़ा अवॉइड जहा किया कॉन्टैक्ट क्योंकि सीन थोड़ा इंटेंस ही क्लाइमैक्स का मैं जी घरे जाके कर लाँगे जी मैनेज। हाँ जी ठीक है जी ओके ओके हाँ जी जैस्मिन जी उन्होंने से अ फ्यू वर्ड्स बहुत ही सोहनी फिल्म सी मैं लगता है हार्ट वार्मिंग हार्ट टचिंग इमोशनल आ काफ़ी थोनों आपके कितने ना कि जो तुम प्यार किया हो जे थोड़ी यारी इन्नी मजबूत है तो थोनों डेफिनेटली अपने यार ते अपना प्यार याद आऊगा। सॉरी रिलेट तो मैं डेफिनेटली किया बिकॉज मैं आप ही बहुत शायरी पसंद इंसान हाँ तो जो स्टार्ट जिमें होंगी मूवी जिमें शब्द बोले जाते हैं मैनू बहुत मैनू टच ही करके गए एंड एंड च भी जिमें क्लाइमैक्स होया तो रिलेट भी कर दी है तो कितने ना कि थोड़ा लगता है कि शायद आपके दोस्त ना ही कुछ यहोजा हो रहा है एंड डेफिनेटली उस मूवी का पार्ट बन जाते हो। मैं तो रोई हाँ बिल्कुल मैनू एक्चुअली यहोजी फिल्म मेरा फेवरेट जॉनर आ तो एक तो प्यार दे उत्ते इन्ना इमोशनल इंपैक्ट से इस फिल्म का तो यारी दे उत्ते इन्ना इमोशनल इंपैक्ट से दोनों दे उत्ते थोनू रुवा के ही जाती है पर हंसा के भी जाओगी रुवा के भी जाओगी सारे कलर्स है इस मूवी च एंड आई विश दम ऑल द बेस्ट। थैंक यू।
थैंक यू। नमस्कार जी, फिल्म जाके देखो जी, असी बहुत मेहनत नाल सारी टीम ने फिल्म बनाई है ते आई थिंक तुहानू डेफिनेटली मूवी पसंद आऊगी। एक इहो जिहे इमोशन ते मूवी है जिहड़ा कि बहुत लोगों के अंदर होंदा बट लोग खुल के कह भी नहीं पाते क्योंकि कितना कितने थोड़ा शर्माते हैं। तो आई थिंक बहुत लोगों की अनसैड स्टोरी है ये, तो डेफिनेटली हर बंदा इनू किसी ना किसी लैवल से जरूर रिलेट करो। आई थिंक मूवी देखो सारे जाके, तो डेफिनेटली वधिया लगेगा। थैंक यू, थैंक यू। असी रॉकी मेंटल तो बाद ही साडे च जिवें कह दईए कि रियल लाइफ च भी असी बहुत अच्छे दोस्त हां, ते जदों ये फिल्म शुरू भी करनी सी ते परमीश ने मैनूं बुलाया सी, कहिंदा यार इदां इदां करैक्टर हैगा ते मेरे दोस्त दा, ते मैं कहा यार आपां करदे हां ना शुरू। तो परमीश नूं सी कि हाँ हुण थोड़ा मेन स्ट्रीम च कम कर जाए कि पता नहीं दोस्त दा करैक्टर करूगा कि नहीं। तो हमेशा ही परमीश दे लई मैं हमेशा ही कहिंदा हां कि चाहे एक भी सीन होए तेरी फिल्म ते तेरे दोस्त दा, और मैनूं ऐ लगदा कि मैं यही चाहुंदा कि अगर कोई दोस्ती दी एग्जाम्पल दे तां उह प्रीत लौकी नंबर इंदर दी एग्जाम्पल दे। साडी इह कोशिश सी कि जदों भी तुसीं फिल्म देखो तां तुसीं उहनां दोस्तां नूं याद करो जिन्हां नूं तुसीं पिछे छड्डिया, तां साडा उही कोशिश सी कि उह इकट्ठे जितों निकले एक टाइम ते उह साडा ख्याल रखदा अंबर, एक टाइम असीं उहदा ख्याल रखदे, सो इही दोस्ती आ, मैनूं हमेशा ही सकून मिलदा। पहला तो एज अ ऑडियंस मैं लगता है कि असी सारे अपनी जिंदगी कितना ना कि अंदर भी बने तो अंबर भी बने, खराब भी होते खराब कीत्या संभालिया भी बहुत है। तो एज अ ऑडियंस तो मैं अपने यार की बहुत याद आई, मेरे नाल ही वो भी जिन्होंने मैनू भी सामभिया तो उन्होंने मैं भी सामभिया। होंगे ना आप सारे जिंदगी किसी ना किसी को तो सहारा दिने ही हाँ कि यार कोई नहीं तू घबरा ना तेरे नाल। तो मैं लगता धीरज वीरा परमीश वीरा असली जी दोस्त है मेरे ने, तो फिल्म जिन्होंने एक मुहब्बत का पैगाम ही दिता। और मैं लगता कि बहुत घट फिल्म फैमिली जड़ियाँ लगदियाँ, तो तुम्हें पूरे फैमिली नाल जाना चाहिए, एक कल दोस्ती तो फिल्म नहीं है, मदर फादर प्यार की गल किवें औखे टाइम च सामभिया। तो एज अ ब्रदर ये तो ऑडियंस के हिसाब न मैं रिव्यू देता, पर एज अ ब्रदर तो साडा भरा है, मैंने तो इन्ना ही नहीं चा इन्ना ही चा बहुत है कि साडे भरा ने फिल्म प्रोड्यूस की है, साडा भरा प्रोड्यूसर है, तो साडे भरा ने फिल्म प्रोड्यूस की है, बहुत मेहनत की है, बहुत लोगों को नहीं पता सब तो ज़्यादा मुहब्बत ये बंदा अपनी बॉडी नूं करदा सी, ते वो कुर्बान की है किन्ना पेट, क्योंकि जिहड़ा हैल्दी बंदा होंदा ना तो बड़ा औखा उहदे लई अनहैल्दी खाना, तो किन्नी कुर्बानी, मतलब पहला एक्सपीरियंस है, बहुत मेहनत है और 2 सालों की मेहनत है, तो पहला तजर्बा है। मैं लगता है कि तुम भी तुम सारे भी मीडिया वाले कितों ना कितों जो शुरू होंगे हो आस करते हो ना तुहानूं लोग सपोर्ट करन, तां भी साडा भरा इंडस्ट्री च पहला कदम है, पहला इंडिपेंडेंट प्रोड्यूसर डायरेक्टर एक्टर सिंगर दवाने ओनली परमीश वर्मा भाई, उत्तों इन्हां दी यारां दी टीम, क्योंकि ये दोस्ती वाला ग्रुप है ना हार्डी वीरा, तो ये भरावां दे सिर ते एडा सामराज हो रहा, तो तुहाडी हुण सपोर्ट की लोड़ है। तो मैनूं फिल्म तो पहला परमीश वर्मा भाई कहिंदा रहा यार इहदे च आह कमी है, पर मैनूं अज लगता कि यार भाई मतलब द परफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ अ फिल्म कि इमोशन जिते सीन यारी का आया तो इन्हों की यारी देख देख के मैं अपने यार, क्योंकि मैं भी रोंदा सी तां मैं मैनूं मेरे यार ही सामने सी, तो बहुत मज़ा आया बहुत चंगा लग्या, सारे जरूर पहुँचो, धन्यवाद, थैंक यू भाई। सत श्री अकाल सारयां नूं, इन्हां ने मैनूं अग्गे कीता भी कुछ गुरजिंद वीरा जी, इन्होंने साडी फिल्म लिखी, एडी सोहनी फिल्म लिखण लई सानूं फिल्म देण लई तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद, लव यू। इन्हां ने धीरज भाई ने कहा भी तुसीं कुछ कहो, मैनूं लगदा मैं कहता मैं वो 1 घंटे 50 मिनट च कहता है ते तुसीं सुन लिया, बस मैं चाहना कि तुसीं अगे इस फिल्म नूं प्रमोट करो और लोगों नूं दसो कि फिल्म देखण चंगीआं फिल्मां, अगर लोग देखणगे ते चंगीआं फिल्मां बन गईआं। थैंक यू सो मच जी, थोड़ा सारिआं दा बहुत बहुत धन्नवाद। सब तो पहले तो सारे मेरी प्यार भरी सत श्री अकाल, अगर मैं गल कर रहा गुरजिंद होरां नाल, इन्हां ने फिल्म लिखी है बा कमाल फिल्म लिखी है, असीं सारिआं ने देखी है और बहुत कुछ कहा गया मेरे तो पहले भी, अगर इन इस एक लाइन के मैं करा इन समाप्ता करा यही कहंगा इट्स अ स्टोरी ऑफ इंटेंस लव, चाहे वह किस तरह का भी है, चाहे दोस्ती का प्यार है माँ बाप का प्यार है आशिक मशूक का प्यार है, सो इस फिल्म के जरिए सानू एक बहुत ही खूबसूरत प्यार दा और एक ऐसा ही
समाज नू और जनरेशन नू एक सेध देने वाली फिल्म है। आपा कह दें वैसे गल है वाकई है फिल्म जिवें कि पहला मेरे छोटे वीर ने बोलिया कि असी फिल्म दे आखिर दे विच बहुत कुछ हासिल करके जाने हैं। सो ये फिल्म बनाउण दे लई परमीश वर्मा नू इन्हां दी सारी टीम नू बहुत बहुत मुबारकबाद और असी लकी हैं कि सानू इस तरह का सिनेमा हुण देखण नू मिल रहा। वैरायटी ऑफ सिनेमा साडे पंजाब दे विच आ गया है। हर एक दा जॉनर दा एक अपना अपना महत्व हुंदा है पर इहो जिहियां फिल्मां बनाउण दा जिहड़ा जिगरा उह बहुत घट लोक करदे ने ते इह हासिल साडे छोटे वीर परमीश वर्मा नू कीता और कमाल दा बा कमाल अदाकारां ने काम कीता। लिखी गई बहुत सोहणी फिल्म है और जिन्ना खुब के वर्मा साहब मेरे टीचर भी रहे ने असीं यूनिवर्सिटी च भी रहे हैं इन्होंने सानू बहुत कुछ सिखाया इन्हां तों भी सिखण नू मिलिया। मैं इन्हां नाल भी गल कर रहा सी कि परमीश ने बहुत खुब के काम किया तो गॉड ब्लैस हिम ते सारी टीम नू भी बहुत बहुत मुबारकबाद। इहदी जिहड़ी फोटोग्राफी है डायरेक्टर ऑफ फोटोग्राफी वह बहुत फिल्म दी रवानगी इन्नी प्यारी है कि अपने आप एक इन्नी मिठी फिल्म है कि अपने आप तुहानू अपने नाल बहा के लै जांदी है। सो बहुत बहुत मुबारकबाद एंड थैंक यू वेरी मच। बेटा मैं आज एक बहुत अच्छी फिल्म देखी ते खुशी हुई कि अच्छी फिल्म मेरे बेटे ने बनाई है ते मैं आप तारीफ करा कोई शब्द बोलना चंगा नहीं लगता पर मैं सिनेमा का एक विद्यार्थी हाँ पंजाबी सभ्याचार चाहता है कि दुख बोल के जो दसिया तो की दसिया ये बिना बोले दुख दसदी है। तो गालिब का एक शेर सी अज मैं जिंदे होंदे वेख्या कि इश्क नहीं आसान बस इतना समझ लीजिए एक काग का दरिया है और डूब के जाना है। इश्क का दरिया डुब के तैर हुंदा है ते फिल्म विच इश्क का दरिया डुब के तैरिया गया इहदा मतलब एक फिल्म बिना बोले बहुत कुछ कहती है ते बिना बोले कहा इस तो वड्डा कोई कहना नहीं हुंदा। मेरा ख्याल है मेरे लिए इन्ना काफ़ी है। आई एम प्राउड ऑफ माई सन कि उसने एक चंगी फिल्म बनाई और मेरे पुत्र ने बनाई एक पंजाबी सिनेमा नू एक नवी चंगी फिल्म होर मिली वो मेरे बच्चे राही मिली। थैंक यू वेरी मच। ईशान जी साडी फिल्म दे डीओपी ने जी। सो सब तो पहले तो जिदा सारे अपा सारे ने फिल्म देखी सो जिहड़ा अनसैड इश्क की गल है या दोस्ती की जिहड़ी गल है मेरे लिए बीइंग अ सिनेमाटोग्राफर इस फिल्म का सब तो कमाल की गल है कि असी दोवें दोस्त हाँ बचपन के दोस्त हाँ तो जो मैं पता लग गया कि ही इज प्रोड्यूसिंग एंड डायरेक्टिंग अ फिल्म मैं मतलब मैं असी दोनों ने डिस्कस किया गया यार सानू दोनों एक दूजे पर माण है भी दो बचपन के दोस्त फिल्म बना रहे हैं इकट्ठे एंड मैं लगता कि ना कि असी सारे बीइंग अ टीम कामयाब हो बीइंग अ सिनेमाटोग्राफर मैं लगता भी बहुत ज़्यादा थिन लाइन है कि थोड़े कैरेक्टर थोड़ी कहानी कितने पिछे ना रह जाए मतलब फिल्म का कोई भी क्राफ्ट नैरेटिव नू या परफॉर्मेंसिस नू ओवरशैडो ना कर रहे तो मैं लगता असी सारे ने उस चीज़ का बहुत ख्याल रखने की कोशिश की एंड परमीश धीरज कवि गुरजन भाई ने जिस तरीके का नैरेटिव दिता उस तो बाद परमीश गेव अस दैट ग्राउंड टू प्ले अराउंड यार मैं लगता भी इन्ना फेथ करके सारे तो काम करवाना इज़ नॉट एन ईजी जॉब बीइंग अ प्रोड्यूसर डायरेक्टर हिमसेल्फ तो सारी टीम बहुत बहुत प्यार ते दुआवां दी हकदार है ते आई रियली रिकमेंड यू ऑल गाइस कि तुसी प्लीज थिएटर च जरूर एक्सपीरियंस करो। थैंक यू सो मच। सारिआं दा बहुत बहुत धन्नवाद जी। थैंक यू सो मच तुसी समां कढ के आए तुसी फिल्म देखी मैं बस सारिआं नूं इही रिक्वेस्ट करना चाहुंदा साडी फिल्म सिनेमाघरां च लग चुकी है तुसी अपने दोस्तां नाल परिवारां नाल जरूर आओ ते साडी फिल्म देख के जाओ। थैंक यू सो मच। मैं एक बार थैंक यू करना चाहुंदा अपनी सारी टीम दा जिन्नी टैक्नीकल क्रिएटिव सारी टीम साडे नाल जिन्हां ने मेहनत करके फिल्म नूं कंप्लीट कीता स्पेशली हार्डी वीरे थैंक यू सो मच। सारा जिहड़ा प्रोजेक्ट सी जे तुसी ना हुंदे तां ना। थैंक यू सो मच। थैंक यू जी थोड़ा सारिआं दा दिलों धन्नवाद। थैंक यू। देसी चैनल वेख रहे सारे ही दर्शकों नूं मेरे यानी सिमरन हंस वालों प्यार ते सत्कार भरी सत श्री अकाल। तबाह फिल्म दी स्पेशल स्क्रीनिंग ते पहुंचे हुए हैं ते साडे नाल विंदर नत्थू माजरा जी मौजूद ने गलबात करदे हैं। सत श्री अकाल। सत श्री अकाल जी। हालचाल बहुत वधिया जी। सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल जी। वधिया वधिया जी। सो गल करते हैं जी तबाह फिल्म की पहले तो दसो थानू एज अ ऑडियंस फिल्म किदा लगी है ते तुसी एडिटिंग टाइम या पोस्ट प्रोडक्शन टाइम देखी ता नहीं फिल्म? बहुत बहुत अच्छी लगी जी फिल्म बहुत कमाल दी है और एक थोड़ा विशा हट के मैनू बहुत अच्छा लग्या।
और परमीश भीरे का खास करके परमीश भीरे ने अपना जो एक बनया होंगे ना और तोड़िया और एक अलग की एक्टिंग की है बहुत अच्छा परमीश स्क्रीन पर परमीश तो नहीं नजर आया अंबर ही देख रहे बिल्कुल बिल्कुल ये सही गल क्योंकि स्टार्टिंग तो लैके मैनू लगे नहीं भी वीरा है वीरे ने बहुत कमाल का अपनी आवाज़ न अपने स्टाइल में बहुत बहुत तोड़िया बहुत चीज़ा ने कहोगे परमीश लिए बहुत सोहनी फिल्म है जी साडा गाना भी जिथे जिहड़ी सिचुएशन ते आ रहा है वह मतलब कि उन्होंने काफ़ी बूस्ट कर रहा है सानू मतलब कि देख के ही मतलब साढ़े कहना नहीं चाहिए पर बाहों के बाल खड़े हो रहे थे वीरे उन्होंने जिते वोकल आँदी है जो अंतरे आ रहे तो मतलब काफ़ी अच्छा लग रहा फिल्म तो बहुत सोहनी है बहुत सोहना एक्ट किया सारे ने डायरेक्शन वालों सिनेमाटोग्राफी वालों गुरजिंदर वीरे वालों पूरी टीम वालों मतलब कि दिख रहा काम मतलब बहुत सोहना हो अच्छा पैन इंडिया दे विच ना परमेश वर्मा दा बहुत वड्डा नाम है ते दूजे पासे वामिका गब्बी है ना उन्हां नू अज हिंदी ऑडियंस भी इन्ना ज़्यादा जानदी है पसंद करदी है बहुत प्यार दिंदे ने उन्हां नू किन्ना का ब्लेस्ड फील करदे हो कि उन्हां दो आर्टिस्ट दे उत्ते जिहड़ी तुहाडी आवाज़ है उस नू तुसीं गाया है अपने गाने नू ते उन्हां आर्टिस्ट दे उत्ते इस गीत नू फिल्माया गया बहुत बहुत अच्छा लगता जी मैनूं लगता बाबा जी ने कुछ अच्छा सोचा साढ़े लिए और मैंने अच्छे कर्म किए मैंने सारे गाने जिदा करते हैं हर फिल्म के अच्छा रिस्पोंस मिलता वधिया करने की कोशिश करते जी अच्छा फिल्म के यारियां का मैसेज है दोस्ती यारी का मैसेज है उसके लिए की कहोगे तो कि रिलेटेबल लग गया तो बहुत ज़्यादा जी मैं खुद यूनिवर्सिटी पढ़िया तो असी सारा कुछ वेख्या है ना इदा ही लगता कि अपनी कहानियां ने क्योंकि सारा कुछ ही मतलब वापरिया हर तरह की चीज़ दो तरह के मैसेज ने एक तो कहें भी प्यार का इजहार छेती कर दो जे नहीं किया तो फिर जे उदो भी वेट करते रहे हो तो फिर इजहार करने तो बाद भी वेट करो है ना तो कि चीज़ के नाल ज़्यादा सहमत हो देखो जी जिदा ही फिल्म देख रही मैं भाई नूं कह भी रहा है मैं चलो आप पता ही है कि है ना साडा जिहड़ा गाना आ रहा है कि बंदे ने कहा ही नहीं है कि कह देना चाहिए कि जो वीरे ने लिखा भी है कि कह देना चाहिए बेसिकली वो जरूर कह देना चाहिए मतलब दिल से गल नहीं रखनी चाहिए बेसिकली नहीं तो बाद चो रिग्रैट हों फिल्म जो दिखाया वो रिग्रैट काफ़ी गंदा सगा मतलब कि बंदा खत्म ही हो जाता तबाह ही हो गया बंदा अच्छा दिल टुटे जाते शराब पीते ने या लिखण लग जाते हैं हूँ शराब तो अंबर ने पीती है लिखिया तुसी है तुसी दसो नहीं मैंने लगता ये सारा भुलेखा है कि दिल टुटे बंदा शराब पींदा ज गाने लिखता दिल तो रोज़ टुटते हैं फिर सारे बंदे राइटर बन जाए सारे शराबी बन जाए मैं लगता मैं राइटर भी हाँ तो मैं अज तक शराब न टच भी नहीं किया मैं लगता जिंदगी कोई नशा भी नहीं टच किया राइटर किड़े बनते हैं ये राइटर मैंने लगता नहीं जी जिन्ना च पैशन होंगे ना जिदा असी तो एक प्रोफेसनल मैं मास्टर इन थिएटर किया मास्टर इन लिटरेचर किया मास्टर इन म्यूजिक किया सीखिया इस पास रुझान से तो इधर आ गए सो की कहोगे इस फिल्म के लिए दर्शकों को स्पेशली फिल्म के बाकी सारे गीतों के लिए म्यूजिक के लिए ओवरऑल क्योंकि ऑलरेडी असी मानते हैं पंजाबी इंडस्ट्री जो म्यूजिक चंगा बन जाता है फिल्म तो अपने आप ही हिट हो जाती है तो ऑफकोर्स इस फिल्म के गीतों को बहुत प्यार मिल रहा है टीजर ट्रेलर को बहुत प्यार मिले तो हम फिल्म भी आ चुकी है सिनेमाघरों के की कहोगे दर्शकों मैं कहना सारे एक बार जरूर वेखनी चाहिए और वेख के सारे जने अपने रिव्यू करो दो तुम फिल्म अपनी लगेगी मैं लगता कि बहुत टाइम बाद एक इदा की फिल्म आई जी अपनी लगती है बेगानी लगती सारे की कॉलेज लाइफ के इदा के यार मित्र होंगे और इदा सिचुएशन आदि ने दिल टुटते रहेंगे रिश्ते बनते और यारियाँ बन दें बहुत कमाल है एक बार जरूर वेखो ਕਿੰਨਾ ਸੀਨ ਆਉਂਦਾ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਅੰਬਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸ਼ਰਾਬ ਲੈਣ ਲਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਜਰਾਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਹੁੰਦੀ ਅਤੇ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕਿੱਦਾਂ ਉਸਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਉਹਦੀ ਦਿਮਾਗੀ ਹਾਲਤ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਤਲਬ ਅਨਸਟੇਬਲ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਬੇਸਿਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਲਾਂ ਅਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਵਾਂ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਸੌਵਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਸੌਵਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਨਾ ਪਿਆਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰ 'ਚ ਹੋਸ਼ 'ਚ ਰਹਿ ਗਏ ਤਾਂ ਪਿਆਰ ਕਦਾ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਕੁਝ ਭੁੱਲ ਕੇ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਉਹੀ ਪਿਆਰ ਆ ਸੋ ਹੋਰ ਕਿਹੜਾ ਸੀਨ ਹੈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭਾਵੁਕ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੁਝ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਲੇਟੇਬਲ ਲੱਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਮੈਂ ਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਟ੍ਰੇਲਰ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਸ ਦਿਨ ਵੀ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਵੀਰੇ ਜਦੋਂ ਦਾਲ ਸਿੱਟਦਾ ਨਾ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬਹੁਤ ਕਮਾਲ ਔਰ ਉੱਥੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨਾ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹੈਗਾ ਐਕਚੁਅਲ 'ਚ ਉਹਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਤੋੜ ਕੇ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਲਿਆ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਔਰ ਬਹੁਤ ਕਮਾਲ ਆ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੀ ਫਿਲਮ ਹੀ ਕਮਾਲ ਆ ਬਾਕੀ ਜਿੱਦਾਂ ਦਰਸ਼ਕ ਦੇਖਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ
परमेश्वर वामिका गब्बी की जोड़ी नजर आ रही है नाली फिल्म धीरज कुमार कवि सिंह वर्गे होर कई आर्टिस्ट भी नजर आ रहे हैं। सो फिलहाल मैनू यानी सिमरन हंस नूं दिओ इजाजत, तुसीं जुड़े रहो देसी चैनल के नाल, धन्यवाद।